हेलो दोस्तों, ये निसान पेट्रोल है, 2011 मॉडल है। इसका एयर कंडीशन काम नहीं कर रहा है। 15 दिन पहले इसमें रेफ्रिजरेंट फिल किया था। अभी इसका जो रेफ्रिजरेंट है वो काम हो गया है। अभी इसको चेक करते हैं कि कहाँ पे लीकेज है, कहाँ पे लीक हो रहा है इसका गैस। ये इसका एयर कंप्रेसर है। अभी हम इसमें एयर डालेंगे 250 एयर डालेंगे और इसको चेक करेंगे कि कहाँ पे लीक है। ये इंजन कवर खोलेंगे, ये हवा का डब्बा खोलेंगे। इसके कंप्रेसर नीचे है, इसको चेक करेंगे, इसके पाइप को चेक करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे। अभी हवा डालो। अभी ये चालू हो गया है। ये हमारा बड़ा उस्ताद है। नीचे से आवाज़ आ रहा है, चेक करेंगे। लेकिन इसके लिए ये सब खोलेंगे, चेक करेंगे आराम से। आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको रिपेयर किया जाता है। इसका एक 10 मिलीमीटर बोल्ट इधर है, एक उस साइड में। बाद में इसको ये मैप सेंसर को, मास एयर फ्लो सेंसर को डिस्कनेक्ट करेंगे। ये कनेक्टर डिस्कनेक्ट करेंगे। फेलिप्स स्क्रू ड्राइवर से इसको लूज करके खोलेंगे। टू 250 तक हवा बेहतर रहेगा, लेकिन इसमें हवा जा नहीं रहा है। ये किधर से ज़्यादा लीकेज कर रहा है। हम आपको दिखाएंगे कि ज़्यादा कौन सी जगह में लीकेज होता है इसका। इसको पूरा चेक करेंगे। इसको निकाल लिया, इसको साइड भी करेंगे। इसका जो हवा का आवाज़ आ रहा है, अभी इसको कंप्रेसर आप लोगों को दिखाएंगे। इसका कंप्रेसर नीचे है। अब इसका एक लंबा स्क्रू ड्राइवर लाओ, सॉफ्ट वाटर लेके आओ। ये आवाज़ आ रहा है हवा का। इसका मेरे ख्याल से कंप्रेसर के 2 पाइप है। एक ये जो है सेंक्शन है, ये डिस्चार्ज है। तो ये देखो, एक जगह यहाँ पे लीकेज है। देखो यहाँ पे लीकेज है, इसका सील लीकेज है। दूसरे चेक करेंगे, कंप्रेसर के साइड से भी चेक करेंगे। ये गर्म होने से इसके सील लीकेज हो जाते हैं। ये खोलो, इस केबल को खोलो, इसको स्मॉल स्क्रू ड्राइवर से इसको प्रेस करके निकालो। एक जगह तो ये हो गया, बहुत ज़्यादा लीकेज है, हवा ऊपर नहीं जा रहा है। तो सबसे पहले इसको बना के फिर चेक करेंगे।
हार्ड हो गया गर्म होने से ये केबल। हाँ। एक मिनट, वायर को साइड में करके थोड़ा साफ हो गया था। इसका ये क्लिप है, नीचे इसका कंप्रेसर है सही। कंप्रेसर से दो पाइप आते हैं, एक सेक्शन आता है, एक डिस्चार्ज आता है। तो इसका सबका सील चेंज करेंगे। सही से नज़र नहीं आ रहा है, ये कंप्रेसर है, ये देखो तो यहाँ से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, यहाँ से लीकेज है कंडेंसर टू कंप्रेसर। तो ये है इसका एसी का सिस्टम। ये पाइप सीधा गया कंप्रेसर के अंदर, कंप्रेसर इसका नीचे है। तो इसको इधर चेक करेंगे, अब इसको खोलेंगे। इधर स्पाना लेके आओ, एक 22 का स्पाना लेके आओ, यहाँ पे ऊपर पकड़ो स्पॉट में, हवा निकालो। इसको ऐसा ग्रिप प्लेयर की मदद से पकड़ के, ताकि बैंड होने के चांस ना हो, टाइट रहता है ये पाइप। बीच में जो सील आता है, सील का नंबर है 111 111 नंबर है। तो इसमें सील नया डालेंगे, फिर इसमें एयर फिल करेंगे और चेक करेंगे कि कहीं दूसरी जगह तो लीकेज नहीं है। बाद में गैस डालेंगे, कूलिंग चेक करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप हम लोग लीक चेक करेंगे। लीक एक वर्षल लिखा 111 का, ये वर्षल बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। अब इसमें नया वर्षल डालेंगे। हम नहीं करे पैसा लाभ उनके वो रास्ता था। इसको इसके हेल्प से निकालेंगे और नया वर्षल लगाएंगे। नया वर्षल देखो, ये है नया, ये पुराना है। वो बस पेप लगा रहा है। अभी यहाँ के ऊपर बिल्कुल सही हो गया, हवा जा रहा है, लेकिन दूसरे जगह में भी लीकेज है, क्योंकि इधर से फिर आवाज़ आ रहा है। थोड़ा सॉफ्ट वाटर दियो, ये दे दो थोड़ा। अभी ये जगह तो बिल्कुल रेडी हो गया। अभी अंदर से भी आवाज़ आ रहा है। अभी ये ग्रिल खोलेंगे, देखेंगे और क्या जगह लीक है। बहुत ज़्यादा लीक है दूसरा जगह भी। ये आवाज़ आ रहा है अंदर से भी। इसका ये क्लिप निकालेंगे।
पूरा खोल दिया। जो ग्रिल को बाहर निकालेंगे, हमें इसके ऊपर का जो क्लिप है उसको निकाल लिया। अभी नीचे क्लिप आता है। नीचे क्लिप है। हमें ये यहाँ इधर है, मालूम होता और कहाँ से भी जाएगा। तो ये यहाँ से भी लीक था और यही पेप यहाँ से भी लीकेज है, क्योंकि ये एसी चलने के टाइम बहुत गर्म होता है। तो अभी हवा डाल के देखेंगे, आपको दिखाएंगे। देखो बहुत ज़्यादा लीकेज है। इसको भी नया डालेंगे सील। इसका भी 111 नंबर वार्शल आता है। तो ग्रिल खोला, ग्रिल यहाँ पे ऊपर ये देखो 1 2 3 4 5 और ये 6 7 इसमें पुश क्लिप आते हैं। ये ऊपर की क्लिप खोलने के बाद तो इसको नीचे की तरफ पुश करके बारी बारी इसको आराम से निकाला जा सकता है। ये देखो ये पूरा हाथ के जरिए पुश करके ये नीचे साइड है ग्रिल का। अब इसको पूरा चेक करेंगे कि क्या है, तीसरा चौथा पांचवा जगह भी लीकेज नहीं है। 2010 मॉडल है, नया मॉडल है। यहाँ पे दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा रहता है गर्मी के मौसम में, 45 43 तक बढ़ जाता है। तो ये इसका ये सीलें सब लीकेज हो जाते हैं। एसी के अंदर 111 नंबर वार्शल का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि इसका जो डिस्चार्ज पाइप सिस्टम है ज़्यादा लीकेज होता है गर्म होने के कारण। निकाल लिया इसको। पूरा ये पूरा सेम साइज आता है ज़्यादा। अब ये भी रिपेयर हो गया। अब इसमें फिर एयर डालेंगे, चेक करेंगे। टू 250 तक इसका नॉर्मल प्रेशर है, 250 PSI। अभी इसका तीसरा जगह भी लीकेज है। ये सीधा कंप्रेसर में जाता है, कंप्रेसर के साथ भी इसका रबर लीक है। इसका तीसरा लीकेज भी आया है। तो
वो बहुत नीचे है, अभी खोल रहा है, लेकिन आपको दिखा नहीं सकता है क्योंकि बहुत नीचे है इसका। तो यहाँ टायर के साइड से जब देखेंगे तो ये कंप्रेसर है, ये कंप्रेसर है, ये वाला। इसके अंदर जो दो पाइप लगता है सेक्शन डिस्चार्ज दोनों का जो सील है दोनों का चेंज करेंगे। फिर देखेंगे ये तीसरा जगह लेके निकल आया। देखो बोल्ट देखो कब से नहीं खुला है। तो ये तो सेक्शन पाइप का बोल्ट है, पूरा जंग हो गया है। इसके कभी कभी टूटने का चांस भी होता है, होता था और देख समझ। फिर कंप्रेसर इसके लिए खोलना चाहिए। तो ये कंप्रेसर का पाइप है, ये डिस्चार्ज वाला है और ये जो है सेक्शन वाला है। इसका वर्सल का नंबर है 114। ये सेक्शन वाले पाइप जो नंबर है वर्सल का, सील का। अब ये दोनों सील नया लगा के फिर चेक करेंगे, 5 वाली देखेंगे कहाँ पे है। इसका ये पाइप भी एक बार से नया डालेंगे तो अच्छा रहेगा। ये पाइप भी नया डाल के नया इसको डालेंगे। अभी इसको मशीन पे लेके जाके नया पाइप इसमें फिक्स करेंगे। दोस्तों अभी ये पाइप हमने निकाल लिया बाहर, यहाँ पे थोड़ा शॉक था, इसलिए ये पाइप भी एक टाइम से चेंज करेंगे तो अच्छा रहेगा। कभी कभी इधर से लीकेज जाता है, तो अभी हम इसको लेके जाएंगे महाराता के अंदर लेके जाएंगे, एलेट मशीन में लेके जाते, पाइप नया डालेंगे, पाइप वाले के पैसे लेके जाते क्योंकि नया बहुत महंगा है। तो इसमें नया पाइप फिक्स करेंगे। ये पाइप कंपनी के अंदर $150 तक है, तो इसको बना के लेके आते हैं, $10 में बन जाएगा नया पाइप फिक्स होकर। दोस्तों अभी इस पाइप को बना के लेके आया, इसमें पाइप नया डाला, मेड इन USA का। तकरीबन इसके ऊपर खर्चा आया $10 का। अब इसको फिक्स करेंगे, नया पाइप लगाया, इसमें ये कप्स बदली, ये कप्स भी बदल गया, ये इसका पुराना वाला है, ये एल्युमिनियम। बाकी ये पूरा पाइप नया लगाया। अब इसको फिक्स करेंगे। तो दोस्तों अभी पाइप फिट कर रहा है, फिट करने के बाद फिर से प्रेशर डालेंगे और चेक करेंगे कोई 5वां 6वां 7वां लीक तो नहीं है। इसको प्रॉपर तरीके से चेक करेंगे। इसका हाई प्रेशर है, यहाँ आप इस एसी का हाई प्रेशर चेक कर सकते हैं। और ये जो लो प्रेशर है
वो सेक्शन पाइप में हमेशा होता है। हाई प्रेशर डिस्चार्ज पाइप में होता है, किसी में लिक्विड पाइप के अंदर होता है। अभी फिर से एयर फिल कर रहा है। ये कंप्रेसर है एयर फिल करने के लिए, फ्रीजर का कंप्रेसर है। इसको आप इसी तरह बना सकते हैं। ये इसका सेक्शन पाइप है, ये डिस्चार्ज पाइप है। यहाँ से हवा हो के इसमें आएगा। अभी जब तक 250 तक पहुँचेगा दूसरी जगह भी चेक करेंगे, क्योंकि सेंट्रल एसी है, इसमें बहुत सारे पाइप होते हैं। इसका कंडेंसर है, यहाँ पे इसका ये हीटर का पाइप है, वहाँ उसके नीचे एसी का पाइप है। ये भी चेक करेंगे पूरा। चेक करो कहाँ पे आवाज़ तो नहीं आ रहा है। पहले आवाज़ आता था, भले नहीं आ रहा। ये एक पाइप आता है इधर नीचे रेयर एसी के लिए, उसमें भी कभी कभी फॉल्ट आ जाता है। यहाँ के ऊपर तो अभी लीक होने का चांस नहीं है, क्योंकि इसका A to Z सील नया चेंज किया। एक जॉइंट आता है नीचे, ये टायर पैसेंजर टायर के साथ एक नीचे एक पाइप आता है। ये सामने इसका एक्सपेंशन वाल्व है। नहीं है उसका तो नीचे सादा है, सूखा है, वहाँ पे नहीं है नीचे। फिर भी एयर फिल करने के बाद थोड़ा सॉफ्ट एयर वाटर डालो, सॉफ्ट वाटर। ये रेफ्रिजरेंट प्रेशर सेंसर है। ये आउटसाइड टेम्परेचर सेंसर है। इसमें भी जब फॉल्ट आता है तो एसी सही काम नहीं कर रहा है। आउटसाइड का जो टेम्परेचर है वो ECU को बताया जारी करता है पे हम कि यहाँ पे कितना सेंटीग्रेड है आउटसाइड टेम्परेचर। बम्पर के साथ लगा हुआ है। और यहाँ के ऊपर हॉर्न है, ये इसका हॉर्न है। इसका ड्रायर फिल्टर है, कंडेंसर के साथ फिक्स है। अभी ये पहुंच गया है 250, तो इसको छोड़ेंगे 10 मिनट के लिए, वेट करेंगे। अगर कहीं पे भी लीकेज है तो ये इंक्रीज हो जाएगा, नहीं डिक्रीज होएगा, सॉरी 250 से डिक्रीज होएगा, और इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। हेलो दोस्तों, अभी 10 मिनट के बाद हमने रीचेक किया तो वही 250 PSI है। तो इसका मतलब ये हो गया कि इसका लीकेज अब सही हो गया। अभी इसमें
वैक्यूम करेंगे। 5 मिनट तक इसको वैक्यूम पे रखेंगे। बाद में इसमें रेफ्रिजरेंट फिल करेंगे। खोल अभी वैक्यूम कर। इसका प्रेशर निकाल के इसको वैक्यूम के ऊपर लगाते हैं। तो पूरा एयर बाहर निकालेंगे। यहाँ से पाइप खोल के अभी इस गेज के ऊपर फिक्स किया और यह कंप्रेसर से खोल के अभी वैक्यूम के ऊपर लगाया। इसको इस्तेमाल करने से पहले लाजिम कंप्रेसर को थोड़ा चालू करके इसको प्रेस करके ऐसे छोड़ना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा बहुत पानी का मॉइस्चर होता है। अभी हवा बाहर निकल रहा है सिस्टम से। इसको 4-5 मिनट तक इसको वैक्यूम पे रखेंगे ताकि सिस्टम से पूरा एयर बाहर निकालें। अभी तकरीबन 6-7 मिनट होने वाला है, हवा बाहर नहीं आ रहा है, वैक्यूम कंप्लीट हो गया। इसको इधर से बंद करेंगे। ये थोड़ा इसके अंदर ऑयल डालेंगे, यहाँ के ऊपर पाइप रखेंगे थोड़ा सा ऑयल, क्योंकि लीकेज की वजह से ऑयल कमती हो गया। बाद में इसको खोलेंगे, थोड़ा लूज करेंगे, ये ऑयल खुद बहुत सिस्टम के अंदर चला जाएगा। रेफ्रिजरेंट लो, रेफ्रिजरेंट लेकर आओ। इसको खोलेंगे, 10-15 सेकंड के लिए खोल के रखेंगे, छोड़ेंगे। उसके बाद इसको बंद करते हैं। अभी गाड़ी को स्टार्ट करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करो।
ऑन करो एसी। कंप्रेसर ऑन हो गया, इसका प्रेशर आ गया। ये लाजिम 40-45 इसका प्रेशर होना चाहिए कंप्रेसर का। आहिस्ता आहिस्ता गैस को छोड़ेंगे कुछ सेकंड के लिए, फिर बंद करेंगे। अभी गैस बंद है, कुछ सेकंड के बाद फिर थोड़ा छोड़ेंगे, फिर थोड़ा डालेंगे। गैस को हमेशा रेफ्रिजरेंट को धीरे धीरे डालना चाहिए और साथ साथ कूलिंग चेक करना चाहिए। ये ले लो, तो हाई प्रेशर साइड में भी एक गेज लगाओ। अभी पाइप टानना थोड़ा थोड़ा कूलिंग हो रहा है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि हाई प्रेशर में कितना होना चाहिए। यहाँ पे तो 40, वहाँ पे 250 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 250 ये हाई प्रेशर है और ये लो प्रेशर है। पाइप जो लगा हुआ है हाई प्रेशर में अभी लगाते हैं। इससे हम एसी को चेक कर सकते हैं कि कंप्रेसर ख़राब है, एक्सपेंशन वाल्व ख़राब है, एसी के अंदर कोई दूसरा मसला है, तो यहाँ पे गेज लगा के चेक किया जा सकता है। अभी रात के टाइम में 20 सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, तो यहाँ भी इसको लगाया। इसके जो हाई प्रेशर साइड है अभी फ़िलहाल 140 है, ये 250 तक होना चाहिए। जब ये 250 हो जाएगा तो इसमें गैस बिल्कुल फुल हो जाएगा। अरे यार एसी ऑन कर। तो 250 के अबव कंप्रेसर के लिए नुकसानदेह है। तो दोस्तों अभी इसका जो हाई प्रेशर है वो 150 है और ये 40 PSI है और एसी बराबर कूलिंग कर रहा है। तो बिल्कुल पानी पकड़ लिया। लाइट बिल्कुल पानी आया। अंदर कंडीशन चेक करते हैं। ये भी बहुत ज़बरदस्त कूलिंग कर रहा है। मौसम फ़िलहाल ठंड है, बाहर भी 20 डिग्री सेंटीग्रेड और 25 दिन में आता है। फ़िलहाल ठंड है, लेकिन दिन में लाजिम एसी होना चाहिए। धूप में गाड़ी के अंदर गर्मी आता है, टेम्परेचर हो जाता है। ओके, वीडियो देखने का शुक्रिया, थैंक यू।